Friends, once again welcome to my channel. Today we are discuss about the Panasonic's new REF BG series, its benefit, feature and functions. I giving you the complete demo related to its benefit, features and functions of Panasonic's new launch REF BG series. This REF Panasonic launch in 2018 मई 2018 में इन्होंने ये लॉन्च किया है, बट टुडे आई गिविंग यू दी कंप्लीट इट्स डेमो विद बेनिफिट, फीचर एंड फंक्शंस। और ये जो पैनासोनिक की आप सीरीज देख रहे हो, ये बीजी सीरीज है। बीजी सीरीज में आपको इसमें 4 कलर मिल रहे हैं और इसमें आपको 3 कैपेसिटी मिल रही है। 336 लीटर है, 307 लीटर है और 270 लीटर की कैपेसिटी में आपको इसमें रेफ्रिजरेटर मिल रहे हैं। और इनकी जो क्या खासियत है, ये आपको मेन 2 कंसेप्ट के ऊपर मिल रहा है। 2 कंसेप्ट बेस्ट है। इट इज बेस्ड ऑन 2 कंसेप्ट, दैट इज इन्वर्टर टेक्नोलॉजी एंड इकोनॉमी। एंड इकोनॉमी इट्स पैनासोनिक इज मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट दैट इज रिलेटेड टू सेंसर्स। इकोनॉमी इट मीन्स ऑटोमेटिक। जो इकोनॉमी कंसेप्ट पैनासोनिक दे रहा है, इसका मतलब ऑटोमेटिक की ये जो 4 सेंसर के जरिए इसे ऑटोमेटिक कंट्रोल करता है। ये जो रेफ है पैनासोनिक का बीजी सीरीज, ये ऑटोमेटिक कंट्रोल करता है 4 सेंसर से। इसमें इकोनॉमी का क्या है कि सबसे बड़ा आपको बेनिफिट ये रहता है कि इसमें सबसे पहला सेंसर है वो डोर सेंसर है, जो कि डोर की फ्रीक्वेंसी है उसको ये सेंस करता है कि कितनी कूलिंग अंदर गई और कितनी बाहर गई। दूसरा इसमें टेम्परेचर सेंसर है, इंटरनल और आउटर। भाई अंदर आपने क्या चीज रखी है, उसका टेम्परेचर क्या है, उसको मेंटेन करेगा। आउटर टेम्परेचर को मेंटेन करके ये आरपीएम बढ़ाएगा। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें सेंसर है वो लाइट सेंसर है। ये लाइट सेंसर इसका सेंस करेगा कि रूम में लाइट जल रही है या नहीं। आपको ये मेरा वीडियो आज का अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा ना लगा हो तो आपको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने की कोई जरूरत नहीं है। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि मैं आगे से आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो बनाऊं। और आपको कोई कमी लगे तो कमेंट कर सकते हो। अगर आपको कोई इंक्वायरी है या कुछ पूछना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपके हर एक कमेंट का जवाब दूंगा। ओके, थैंक यू सो वेरी मच। प्रेजेंटेड बाय भूपिंदर सिंह, B&F। फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हो ये पैनासोनिक कंपनी की बीजी सीरीज का रेफ्रिजरेटर है, जो कि इसकी जितनी भी सीरीज बीजी सीरीज में जो कैपेसिटी में रेफ आ रहे हैं उन सभी के जो फीचर्स है, बेनिफिट और फंक्शन है वो सेम रहेंगे। और ये जो मॉडल मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसका जो मॉडल नंबर है वो है BG NR-BG 341 VDA3 मॉडल है। और इसकी आपको 2 साल की कंप्लीट वारंटी और 12 साल कंप्रेसर की वारंटी मिल रही है। इसके अलावा आप इसका डोर देख सकते हो कि इसका जो डोर है वो इसमें जो फ्लैट सरफेस एरिया से डिज़ाइन किया गया हुआ डोर है। जो इसका डोर है वो स्ट्रेट और फ्लैट डोर डिज़ाइन है। और इसमें जो हैंडल लगे हुए हैं वो पॉकेट टाइप हैंडल है, जो कि किसी भी तरीके की कोई डिस्टर्बेंस नहीं करते हैं, ताकि कोई अगर आपके कम स्पेस में भी लगा है तो ये काफ़ी एक अच्छा पैनासोनिक का रेफ्रिजरेटर है। ये मैं यहाँ पे आपको इसका ओनली ओवरव्यू दिखाने जा रहा हूँ। और इसकी जो कंप्लीट आपने डेमो देखनी है तो इसमें इसी वीडियो को आप लगातार एंड तक देखते रहिएगा। तो इसी वीडियो में आपको एंड तक, जिसके मैं आपको सभी बेनिफिट, फीचर और फंक्शंस बताऊंगा। ये पैनासोनिक कंपनी का जो रेफ्रिजरेटर है इन्वर्टर प्लस इकोनॉमी कंसेप्ट के साथ आ रहा है। प्लस इसका जो इंटीरियर है वो बहुत अच्छा है। और इसमें जो एक आप देख रहे हो आइस क्यूब की जो ट्रे है वो भी इसमें है, मूवेबल ट्विस्ट आइस ट्रे है और इसको आप मूव कर सकते हो। और इसका इंटीरियर इंटरनल बहुत अच्छा है। इसके साथ साथ इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बाकी कंपनी के मुकाबले ये फ्रिज बहुत अच्छा है। इसको एक्चुअली बोला जाता है कि आई डोंट नीड टू बी कन्वर्ट। भाई इस फ्रिज को कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इन्वर्टर प्लस इकोनॉमी ये पैनासोनिक का एक अच्छा रेफ्रिजरेटर है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ वो आपको एक ओवरव्यू दिखाऊंगा। पहले मैं बीजी सीरीज रेफ का ओवरव्यू कि कैसे आपको इसकी लुक दिखने में ये कैसा लगता है और क्या क्या इसमें फीचर्स है, वो इसमें स्टिकर्स लगे हुए उन पे भी दिए हुए हैं। और इसके अलावा मैं आपको ये आप मेरा वीडियो प्लीज कंप्लीट देखना, क्योंकि मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरा वीडियो कंप्लीट देखोगे तो आपको पैनासोनिक की बीजी सीरीज के एक एक फीचर्स का पता चलेगा। मैं इसकी कंप्लीट डेमो आपको दूंगा, लेकिन पहले आपका इसको सिर्फ 1 मिनट का ओवरव्यू दिखाऊंगा। तो आइए तो मैं आपको लेके चलता हूँ पैनासोनिक रेफ की तरफ बीजी सीरीज, जिसका कि मॉडल नंबर है, जो कि इसका मैं हाईएस्ट मॉडल मीन से जो हाईएस्ट कैपेसिटी मॉडल की आपको यहाँ पे बेनिफिट फीचर बताने जा रहा हूँ वो है BG 341 VDA3 मॉडल है। आइए तो लेके चलता हूँ पैनासोनिक के VDA3 मॉडल की तरफ, जो कि बीजी सीरीज का एक मॉडल है।